न्यू ईयर्स ईव पर दोस्तों के साथ कैंपिंग करने का प्लान है। यहाँ आप लोग दोस्तों के साथ कयाकिंग कर सकते हैं, स्विमिंग भी कर सकते हैं। इंडोर गेम्स जैसे चेस, लूडो, कैरम के साथ ही आउटडोर स्पोर्ट्स जैसे क्रिकेट या बैडमिंटन भी खेल सकते हैं। रात में लाइव म्यूजिक सेशन में अपने दोस्तों के साथ गाने गा सकते हो या फिर क्रेजी होकर डीजे नाइट पर डांस कर सकते हो। और ये सब करके थक गए हो तो बॉनफायर के टाइम दोस्तों को भूतों की कहानियां भी सुना सकते हो। खाने में वेज नॉन वेज दोनों ऑप्शंस मिलेंगे। बेसिक से लेकर प्रीमियम टेंट के ऑप्शंस मिलेंगे, जहां आप 2 से 6 लोग भी एक टेंट में रह सकते हैं। अर्ली बर्ड्स के लिए एक्सक्लूसिव डिस्काउंट चल रहे हैं। उसके लिए जल्दी से हमें डीएम करें एंड फॉलो द बोहो ट्रैवलर्स फॉर मोर सच कंटेंट।